અમદાવાદ ની અંદર લગભગ દસ થી કરોડપતિ બની ગયા છે ત્યાંથી શરૂઆત કરીએ છીએ બરાબર તો આપણને પણ શું છે કે કરોડપતિ કઈ રીતે બનવું એનું જે મંત્ર છે ને આપણને મળે કે આ બિઝનેસ ની અંદર કઈ રીતે કરોડપતિ બનાવે છે

दोस्तों मेरा नाम योगेश ठक्कर है मैं अहमदाबाद से बिलोंग करता हूं दोस्तों जैसे बहुत सारे लोगों ने जयदेव भाई ने जो बोला था तो नए लोगों ने हाथ खड़े किए थे वैसे मैंने भी इसी बिजनेस को जो मेरा स्टार्ट था मेरा स्टार्टेड था एक दोस्त ने मुझे तीन साल पहले फ़ोन करके होटल में इन्वाइट किया था दो में जैसे आपको किसी न किसी दोस्त ने या रिलेटिव ने इस हॉल में इनवाइट किया है वैसे मुझे वहाँ होटल पर इनवाइट किया था और मैं वहाँ पे गया था ये सारा प्लान और प्रेजेंटेशन होटल के रूम में ही मैं समझा था हम लोग बैड लक थे कि प्रोडक्ट हमको उस वक्त देखने को नहीं मिला था क्योंकि तो कोरोना काल था प्रोडक्ट का जो ट्रैवलिंग और कुरियर सर्विस बंद होने के हिसाब से सब बंद था तो हमको पोस्टर दिखाया था कि ऐसा प्रोडक्ट आएगा पोस्टर में जो देखना था देख लिया लेकिन प्रोडक्ट के बारे में जो टेक्नोलॉजी सुना ये प्रोडक्ट इस तरीके से प्रोडक्ट बॉडी पर वर्क करती है तो समझ में आ गया और जल्द उसी लिए समझ में आया कि बेसिकली पंद्रह सत्रह साल से हेल्थ और वेलनेस की प्रोडक्ट में काम कर रहे थे इसलिए ज़्यादा समझने में देर नहीं लगी इसलिए मैंने ऑन द स्पॉट सबसे पहले एक प्रोडक्ट लेने का डिसीजन ले लिया कुछ भी करो ये प्रोडक्ट लेना ही लेना है, है। प्रोडक्ट कैसे लिया था मैं बताता हूं कई बार बता चुका हूँ बताता हूं क्योंकि तो उस वक्त जेब में पैसा नहीं था और आप हुए सात हजार चार सौ में मिल रहा है हमें सात हजार नौ सौ नब्बे में मिल रहा था समझा आपसे भी चार सौ पांच सौ रुपया ज्यादा हमें पे करना था तो आ, जिस दोस्त ने मुझे बुलाया था उसको मैंने पूछा कि उसका आ, पैसा कब देना है क्योंकि आज ही देना है आज दो ही तो ही रजिस्ट्रेशन होएगा और आज दोगे तो भी प्रोडक्ट तो बीस पच्चीस दिन बाद ही मिलने वाली है अभी मिलने वाला नहीं है तो मैंने तुरंत उनको केवाई सी के रजिस्ट्रेशन करवा लिया चार दिसंबर 2020 की बात कर रहा हूँ और आफ्टर टुडे मतलब दो दिन के बाद मैंने मेरी चार ग्राम की अंगूठी बेच दिया था उसी वक्त क्योंकि डिसीजन ले लिया कि लेना ही था डिसीजन क्यों लिया क्योंकि उसी दिन मैंने वो ड्रीम्स देख लिया था कि आज जिस प्रोडक्ट को लेने के लिए चार ग्राम की अंगूठी बेच रहा हूं न यही प्रोडक्ट चालीस तोला सोना मुझे देने में देर नहीं करेगा क्यों समझ लिया था क्योंकि ये प्लान को उस दिन मैंने स्टडी कर लिया था जल्दी समझ में क्यों आया क्योंकि जिंदगी में नेटवर्क के अलावा कुछ किया नहीं है बत्तीस सालों से बत्तीस साल का तजुर्बा था एक्सपीरियंस था इसीलिए थोड़ा जल्दी समझ में आया हेल्थ का बंदा था तो प्रोडक्ट भी जल्दी समझ में आ गया और हमने उसका रिजल्ट का भी हमने इंतजार नहीं किया ये बता देता हूं रिजल्ट आज क्योंकि आज, आज नाइट में सो गए मेट्रेस पर और मॉर्निंग पे रिजल्ट मिल जाता है ऐसा नहीं है हाँ आपको नींद अच्छी आ जाएगी थोड़ा बहुत पेन रहेगा राइट बोलते हैं ना कि भी मूड नहीं रहता है वो सारी चीजें तुरंत मिल जाती है लेकिन अगर बॉडी में प्रॉब्लम है तो थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा चाहे चार पांच दिन एक वीक राइट लेकिन हमने इंतजार नहीं किया हमने उसी दिन से वहां होटल पे ही लोगों को बात बताना शुरू कर दिया होटल भी बहुत सारे लोगों को इनवाइट करना शुरू कर दिया और छह तारीख पर पैसा देके के एक बात को आगे लेकर चले आज तीन साल हो गए दोस्तों एक लाख से भी ज्यादा लोग आ गए हमारी टीम में एक लाख से भी ज्यादा लोग पता नहीं था जब स्टार्ट किया था कि इतना बड़ा रिजल्ट मिलेगा और ना तो इसमें हमारा कोई दिमाग लगाया हुआ है ना इतना ज्यादा होशियार है समझ में आया लेकिन एक कंपनी का सिस्टम और कंपनी का जो प्रोडक्ट काम कर रहा है रिजल्ट दे रहा है उसके हिसाब से रिजल्ट मिला लोगों ने तो हम पर खाली भरोसा रखा जो हमारे दोस्त लोग थे जैसे हमारे भरत भाई साधु है भाई है उर्मिल भाई है आरती मैडम है कृपा मैडम है हमारे मैडम है आ, शिल्पा मैडम है जयदेव भाई है कलाल साहब है रीना मैडम है वंदना मैडम है आप सब लोग और ऐसे बहुत सारे दोस्तों ने हम पर भरोसा किया और सब लोगों ने मिलजुल के बिजनेस को आगे बढ़ाया आज ये कारवा इतना बड़ा हो गया दोस्तों और सब लोगों के घर एक बीजे एक दूसरे के जरिए ये प्रोडक्ट पहुंची लोगों को रिजल्ट मिला और जिन जिन लोगों को रिज़ल्ट मिला इनमें से कई लोग ऐसे थे जो एजेड थे और बहुत सारे लोगों को बॉडी में ऐसा प्रॉब्लम था कि डॉक्टर भी उसको न मिटा सके ऐसा रिजल्ट हमारी प्रोडक्ट ने दिया तो सारे लोगों की दुआओं से कल रात जब क्लोजिंग हुआ तब एक करोड़ साठ लाख किया एक करोड़ साठ लाख मार्केट में जाओगे ना या तो कोई आप बिजनेस कर रहे हो अभी भी तो आपको मालूम रहेगा कि एक करोड़ साठ लाख मुझे बोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं भी व्यापारी का लड़का हूँ एक करोड़ साठ लाख कमाना आसान बात नहीं है आसान बात नहीं है इधर करना क्या है प्रोडक्ट लेना है यूज करना है और अच्छा लगे सही में तो खाली लोगों को बताना है वो तो करते ही है हम लोग ये तो हमारे कल्चर में आ चुका है ब्लड में है हमारा जो चीज अच्छी लगती है वो तो हम दूसरे को बताते ही है बताते क्या नहीं बताते जेंट्स को लेडी जो छोटा बच्चा हो बुजुर्ग हो मेच्योर मैन हो मैच्योर लेडी हो सब लोगों को ये कल्चर में रहता है वही काम किया हमने और कुछ भी नहीं किया और आज भी वही कर रहे हैं अभी स्टेज पे खड़े खड़े क्या कर रहा हूँ जो एक्सपीरियंस हुआ है वही तो शेयर कर रहा हूं मेरे पास ये अभी तीन साल से तो, तो बहुत सारी बातें बता सकता हूँ आप लोगों को भी क्या करना करना है है प्रोडक्ट प्रोडक्ट यूज और का जो रिजल्ट मिलता है वही शेयर करना है बाकी का कंपनी के ऊपर और लीडरों के ऊपर छोड़ दो कि ये बिजनेस किस तरीके से आगे ले जाना है दोस्तों आपको पता भी नहीं चलेगा आपने ये जिंदगी में इससे पहले कभी सोचा भी नहीं होगा कि ऐसा खाली बातें करने से लोगों के साथ ये बात शेयर करने से हमारा जो भी बिजनेस करते हो या जॉब करते हो उसको कोई डिस्टर्ब नहीं करना है उसके अलावा भी हमारे घर ये बात खाली प्रोडक्ट की बोलने की वजह से लाखों रुपया करोड़ों रुपया आ सकता है ये आपने सोचा भी नहीं होगा इस तरीके का बिजनेस है इसमें खाली जैनस नहीं है तो आज अभी शादी का अभी सीजन चल रहा है इसीलिए थर्टी फोर्टी परसेंट संख्या कम है राइट बाकी फिफ्टी परसेंट लेडीज रहती है और इस बिजनेस को जेंट्स से ज्यादा लेडीज लोग समझ चुके हैं जेंट्स से ज्यादा क्योंकि एक दूसरे को बात बताने की होशियारी जेंट्स से ज्यादा लेडीज में होती है वो कहीं से भी घुस जाएगी कहीं से भी घुस जाएगी और उनका तकदीर देखो वो लेडीज से भी बात कर सकती है जेंट्स को भी कर सकती अंजान को बात नहीं कर सकते अगर किया तो शायद चप्पल खाने की तैयारी रखनी पड़ती है इन लोगों को कोई आदमी को बात करेगा तो कोई बोलेगा चप्पल मारूंगा अरे आओ ना कॉफी पी समझ में आया तो उन लोगों को एक आ, आ, कल्चर में एक वर्ड गिफ्ट मिला हुआ है इसलिए वो लोग आगे है, बाद है। लेकिन ये लोग आगे है तो एक्सपीरियंस तो बहुत ज्यादा जेंट्स में भी रहता है अगर वही यूज एक्सपीरियंस को इस बिजनेस में लगाया इसको बिजनेस मानकर चले और सब लोगों का सपोर्ट लिया राइट तो ये वादा करते हैं दोस्तों कि आज आप पहली बार देखने के लिए आए हैं आने वाले दिनों में कई सारी प्रोडक्ट आपके जरिए जाएगी और उन्हीं लोगों के आशीर्वाद से आप लोगों के घर भी लाखों रुपया करोड़ रुपया हंड्रेड परसेंट आएगा ये बोल सकते हैं राइट बात है लेकिन करना पड़ता है करना पड़ता है बता देता हूँ इधर बहानेबाजी नहीं चलती प्रोडक्ट लेने की बात कर रहा हूँ लेने में भी बहानाबाजी होती है जिसके साथ आए हो अभी बाहर जाके पूछेगा कैसा लगा बहुत अच्छा डेमो कैसा लगा बहुत अच्छा प्रोडक्ट कब लेना है पूछना पड़ेगा इधर फुल स्टॉप आ जाता है पूछना पड़ेगा अपने दिल पर हाथ रखकर पूछो कि इसके अलावा जिंदगी में कभी किसी को कुछ पूछा है इसके सिवा कुछ पूछा है नहीं बाकी तो रिजल्ट हम खुद ले लेते हैं डिसीजन भी खुद लेते हैं लेकिन जब पैसा निकालने की बात आती है ना ये पैसा आपका बर्बाद नहीं जाएगा अगर सात चार सौ में प्रोडक्ट लिया नौ छह सौ वाला लिया ग्यारह नौ सौ वाला लिया या पंद्रह नौ वाला अगर ये प्रोडक्ट आपके घर में आ गया ना तो एक दावे के साथ बोल सकता हूँ दोस्तों कि आपको और आपकी फैमिली को जो डॉक्टर लोगों के पास या तो अस्पताल जाने की जो आपकी फ्रिक्वेंसी रहती है वो हमेशा बंद हो जाएगी या 99 परसेंट कम हो जाएगी ये प्रोडक्ट आपके घर पर आने की वजह से बता देता हूँ ये प्रोडक्ट जिन जिन लोगों ने यूज किया उनको मालूम है और आज भी यूज कर रहे हैं तो कई लोगों को यह मालूम नहीं कि प्रोडक्ट कितना रिजल्ट दे सकता है क्योंकि बहुत सारे लोग आज भी हम मार्केट में घूमते तो लेते हैं लेकिन हंड्रेड परसेंट यूज नहीं करते हैं हंड्रेड परसेंट यूज नहीं करते हैं इसीलिए कंपनी ने चार प्रोडक्ट की एक किट बनाई है क्योंकि बहानेबाजी करने वाले लोग हैं वो कंपनी के सर को मालूम था सर अभी रात को तो सोते ही अभी दिन में क्या करें दिन में थोड़ा सो जाए चौबीस घंटा चौबीस घंटा नहीं सोना है छह घंटे काफी हो गए लेकिन बाकी जब आप बाहर जाते हो तो बेल्ट का यूज करो पानी की बोतल साथ में लेकर जाओ चौबीस घंटा मैग्नेटिज्म की से ही आपकी बॉडी में रहे इसके लिए एक चार प्रोडक्ट का पूरा किट बनाया है और इसीलिए नहीं एक, लो, लेकिन एक ही बंदा घर में चारों प्रोडक्ट यूज करे सबसे पहले ऐसा नहीं क्योंकि मैट्रेस बीवी ने लिया जो अपना आ, पिलो कवर है वो असबन ले गया क्योंकि उसने पैसा निकाला उसको कवर बहुत हो गया। बच्चे लोग बेटे ले जाते हैं और हमारा जो वाटर एनर्जी पैक तो बोलती है हमारी बेटी कॉलेज जाती है वो ले जाएगी समझ में ऐसा मत करो पहले फुलफिल एक प्रोडक्ट चारों प्रोडक्ट एक ही बंदा यूज करो और रिजल्ट निकालो रिजल्ट मिलता है तो लोगों को आगे बात शेयर करो ऐसी मीटिंग में लोगों को इनवाइट करो आपके घर भी इनवाइट करो मेडर लोगों को वहां पर भी बुला सकते हैं तो आपके जरिए भी बहुत सारी प्रोडक्ट मार्केट में सेल होगी तो उम्मीद रखता हूँ ले, ले और कोई भी प्रोडक्ट लेके बिजनेस को आगे बढ़ाइए ऐसी शुभकामनाएं के साथ थैंक यू थैंक यू सो मच थैंक थैंक यू हवा आप पच्चीस लाख थे अब स्टेज पर आ जाओ प्लीज वेलकम ऑन द स्टेज आई जाओ सर तुम भी आई जाओ भरत भी सर मेरे बड़े उठाए चार मिनट हां हां वहां तो नहीं आई जाओ मैडम प्लीज ताली दीजिए बजा मारे नमस्कार नमस्कार दोस्तों मेरा नाम भानु भी बरवाड़ है और मैं बिजनेस शुरू करे दो साल हो गया अपलाइन डाउनलाउन क्रॉसलाइन सभी के सहयोग से बावन लाख रुपया इनकम किया આપે જીજને બોલ્યા ઉષ્પે વિશ્વાસ રજ્ઞા ગમા લો કે મેં બી અસર ગમાયા થેન્ક યુ વરી મચ મારું નામ શિલ્પા પારેખ છે હું પોતે બ્યુટિશિયન છું અને બ્યુટિશિયનનું કામ કરતાં કરતાં મેં પોતે અત્યારે થર્ટી ફાઇવ લેક્સ રૂપીઝ પણ કર્યા છે ખાલી બે જણને બતાવ્યું એમાં થર્ટી ફાઇવ લેક્સ મળ્યા છે તો તમારી બે થેન્ક યુ નમસ્કાર નમસ્કાર હા મારે એક સિંગર મિત્ર હમણાં હતા શરૂઆતમાં ખબર બધું આયોજન કરે છે એમને એમ કે ભરતભાઈ ગાવા માટે બોલાવતા હોય છે જયદેવભાઈ ગાવા બોલાયા તો જયદેવભાઈ મને ગાવા બોલાયા હતા જઈને જતો રહ્યો શાદીનો મોસમ છે બાકી અહીંયા જગ્યા બેસવાની તમને મળી રહે એ મળે નહીં અને હું પણ